गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। हम क्या पढ़ रहे थे? हम साउंड ऑफ यू। क्या पढ़ रहे थे? साउंड ऑफ यू। ओके, तो आज भी हम क्या पढ़ेंगे? आज भी हम अच्छे से साउंड ऑफ यू पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ यू। साउंड ऑफ यू। जब हम साउंड ऑफ यू वाले वर्ड्स को स्पीक करते हैं तो इसमें साउंड किसका आता है? किसका आता है? ए का आता है। किसका आता है? ए का आता है। ओके, तो हम क्या करते हैं? साउंड ऑफ यू वाले वर्ड से स्पीक करते हैं। जैसे यू जी। जी का क्या है वर्ड से? जब हम जी को स्पीक करते हैं तो क्या स्पीक करेंगे? गे। और यू को किससे बताया है? ऐसे। किससे? ऐसे। जैसे जे यू जी जग। यू जी, जे यू जी जग। बी यू जी बग। एम यू जी मग। एम यू जी मग। एच यू जी हग। एच यू जी हग। जैसे यू एन। एन को क्या बोलते हैं? साउंड क्या निकलता है एन का? ने। और यू का क्या निकलता है? ए। तो हम कैसे स्पीक करेंगे? फैन। एफ यू एन फैन। एस यू एन सैन। बी यू एन बैन। आर यू एन रन। जी यू एन गन। किसके साउंड है ये? यू के। किसके हैं? यू के। तो यू का साउंड क्या होता है? ए। जैसे फैन, सैन, बन, रन, गन। जैसे हम स्पीक करते हैं यू टी, तो टी का क्या होता है? टे होता है ना साउंड। और यू का क्या बताया गया है? ए। जैसे नट, एन यू टी नट। कट, बट, सहट, सहट। जैसे नट, कट, बट, सहट। तो क्या बताया गया है? जब हम साउंड ऑफ यू वाले वर्ड्स को स्पीक करते हैं तो इसमें साउंड किसका निकलता है? किसका निकलता है? ए का निकलता है। किसका निकलता है? ए का निकलता है। तो आज आपको क्या करना है? आज आपको अपनी नोटबुक के अंदर साउंड ऑफ यू वाले वर्ड्स को राइट करना है। क्या करना है? राइट करना है अच्छे से और इनको स्पीक करना है। क्या करना है? स्पीक करना है। और आपको ये देखना है कि इसमें साउंड किसका निकल रहा है? साउंड किसका निकल रहा है? इनके वर्ड्स को अच्छे से राइट करोगे, इनके वर्ड्स को अच्छे से स्पीक करोगे और आप ये देखोगे कि इसमें साउंड किसका निकल रहा है, किसका आ रहा है। ओके बच्चों, तो आज आपको क्या करना है? साउंड ऑफ यू वाले वर्ड्स को अच्छे से अपनी नोटबुक में राइट करना है और इनको बार बार स्पीक करना है। बार बार क्या करना है? बार बार स्पीक करना है। ओके बच्चों, तो आज आपको साउंड ऑफ यू वाले वर्ड्स को अच्छे से राइट करना है। ये क्या है? आपका होमवर्क है। तो आप क्या करोगे? इनको अच्छे से राइट करोगे और इनको बार बार स्पीक करोगे और आपको ये देखना है कि इसमें साउंड किसका निकल रहा है, इसमें साउंड किसका आ रहा है। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक। ओके, थैंक यू बच्चों।